तो आज मैं आपको बताऊंगा RJ45 की केबल किस तरह बनाते हैं। इसके लिए जो हमें बुनियादी टूल चाहिए होंगे वो होगा RJ45 के लिए क्लैंपर होगा, उसके लिए हमें RJ45 क्लिप चाहिए, टेस्टर मीटर चाहिए, इंसुलेशन उतारने के लिए हमें ये वाला क्लैंप भी चाहिए। तो चले मैं आपको सबसे पहले आपने केबल के ऊपर से कैट 6 की केबल के ऊपर से आपने इंसुलेशन उतारनी है। इंसुलेशन उतारेंगे। ये 4 पेयर तार होती है, 4 पेयर केबल होती है। ये कैट 6 की केबल है। अच्छा, उसके बाद हम इसके साथ जब इंसुलेशन उतार देंगे तो ये देखें इसके साथ एक प्लास्टिक लगी होती है, इसको हम काट लेंगे। उसके बाद ये हमारे पास 4 पेयर आ गए। अभी हम एक एक तार को अलहदा करेंगे और ये आप तार जैसे ही अलहदा करेंगे, आपके पास कोई भी टेस्टर स्क्रू ड्राइवर हो उसकी मदद से आपने इसको इस तरह करके खींचना है ताकि आपकी तार बिल्कुल सीधी हो जाए। ये मैं एक तार को स्टेप बाय स्टेप सीधा कर रहा हूँ। अच्छा, ये सारी तारें हमारी सीधी हो गई हैं। अभी हम कलर कोडिंग करेंगे। इनको लगाने के लिए आपको कलर कोडिंग जो है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे। इस तरह हमने इसकी कलर कोडिंग करनी है। सबसे पहले आपने वाइट ऑरेंज लेनी है, उसके बाद ऑरेंज, वाइट ग्रीन, उसके बाद ब्लू, वाइट ब्लू, उसके बाद ग्रीन, वाइट ब्राउन और ये ब्राउन। इनको आपने तरतीब से रख के इस तरीके से आपने इनको बराबर करना है, एक सीक्वेंस में रखना है तारों को। उसके बाद आपने RJ45 क्लैंपर की मदद से तार को काटना है। जो इजाफी तार होगी वो आपने काट देनी है। तार इतनी काटें कि RJ45 क्लिप के अंदर इंसुलेशन भी तार के साथ अंदर फिक्स हो जाए। ये देखें, ये तार मैंने काट ली। उसके बाद अभी RJ45 का मैं कनेक्टर लूँगा। कनेक्टर देखें, ये इसकी 2 साइडें होती हैं, ये उल्टी साइड, ये सीधी साइड। आपने एक साइड पे जिस तरह कनेक्टर रखना है, दूसरी पे भी इस तरह करके तारों को आपने इसके अंदर इंसर्ट कर देना है। और उसके बाद आपने देखें ये इंसुलेशन येलो कलर की भी उसके अंदर चली गई। इस चीज़ को आप यकीनी बनाएं कि इंसुलेशन तार के साथ अंदर चली जाए। अभी क्लैंपर की मदद से हम RJ45 को पंच करेंगे। इस तरह करके आपने इसको पुश करना है और ये कनेक्ट हो गई। ये देखें, ये केबल हमारी बन गई है। अब मैं इसकी दूसरी साइड बनाता हूँ केबल की। इस तरह करके हम इसकी इंसुलेशन उतारेंगे। उसी तरीके से हमने इसकी प्लास्टिक कट करनी है। तारों को सीधा करने के लिए कोई टेस्टर, कोई चीज़ भी आप लेके एक एक पेयर को ओपन करके ऐसे आपने खींचना है तो तार आपकी बिल्कुल सीधी हो जाएंगी। अब हमने दूसरी साइड को भी उसी तरह उसी सीक्वेंस में तारों को लगाना है। वाइट ऑरेंज, ऑरेंज वाइट ग्रीन,
उसके बाद ब्लू आ जाएगी, वाइट ब्लू, उसके बाद ग्रीन, वाइट ब्राउन, ब्राउन। अब हमने जिस तरह तार की दूसरी साइड पे कनेक्टर लगाया था, इसी तरह हमने कनेक्टर को उसी पोजीशन में रखना है, तो हमारी स्ट्रेट केबल बन जाएगी। ये देखिए मैंने जिसको क्लैंपर की मदद से केबल को काट लिया। अभी RJ45 उसी तरीके से उल्टा करके तार को मैंने इसके अंदर पुश कर दिया और इंसुलेशन भी इसके साथ अंदर चली गई। अब आपने क्लैंपर की मदद से इसको पंच कर देना है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।